हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल स्नोटोवर्स पे। फ्रेंड, ये जो बाइक है इसमें जो प्रॉब्लम आ रहा है फ्रेंड, जैसे कस्टमर गियर वाला ब्रेक दबा रहा है फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रहा है इस पैड से। फ्रेंड, इस पैड को हमें निकाल के इसे साफ सफाई करना पड़ेगा, रेगमार वगैरह मार के ग्रीसिंग वगैरह करना पड़ेगा, तब जाके ये प्रॉपर बात बनेगी। क्योंकि फ्रेंड इसमें दिक्कत क्या आ रहा है, कस्टमर जैसे ही आपको ब्रेक दबा रहा है फ्रेंड, बहुत ही गंदा आवाज़ आ रहा है इस डिस्क से। होता क्या फ्रेंड, थोड़ी सी जैसे ये खासकर डिस्को में प्रॉब्लम आता है, जैसे आप पानी में चला देते हो या बारिशों में 2-3 बार चल जाती है, तो इसमें होता क्या है, यहाँ पे जो पैड पे कार्बन वगैरह आ जाता है, डस्ट वगैरह आ जाता है, जिसकी वजह से होता क्या है, जैसे ही आप दबाओगे ब्रेक इस लोहे पे टच करेगा और बहुत ही गंदा आवाज़ आएगा। तो इसको बिना खोले कैलिपर को इसे पैड हमें निकालना है, तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो आप देखोगे ये जो नट दे रखा है फ्रेंड, ये पेचकस वाला हमें सबसे पहले खोलना पड़ेगा, जो कि हम खोल लेते हैं फ्रेंड। खोलने के बाद 5 नंबर एलंकी का नट होता है फ्रेंड, जो कि हमें निकालना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड, तो आपने बहुत सी देखा होगा फ्रेंड कि ये कैलिपर निकालते हैं तब जाके इसको साफ सफाई करके फिर दोबारा फिट किया जाता है। उससे होता क्या है फ्रेंड, टाइम बहुत ही ज़्यादा वेस्ट हो जाता है, आपका भी टाइम होता है, कस्टमर का भी। फ्रेंड, इसको मात्र मात्र 5 से 7 मिनटों में आपको फिट करके दिखा दूंगा। ये हो चुका है फ्रेंड रेडी। ठीक है, उसके बाद आपको पैड निकालने के लिए ये जो पेचकस है फ्रेंड, ये आपको यहाँ पे लगाना पड़ेगा। हल्का सा लगा के उसको कुछ इस तरीके से करना पड़ेगा। इससे होगा क्या कि फ्रेंड, जो आपका जो पिस्टन है जो कि आगे जा चुका है, वो धीरे धीरे अंदर को साइड आने लगेगा और ये लूज हो जाएगा। अब आप देखोगे बहुत ही ज़्यादा प्यार से निकल चुका है। ठीक है फ्रेंड, आप देखोगे ये बहुत ही ज़्यादा डस्ट इसमें भर चुका है, जिसके कारण ये जो यहाँ पे जैसे गड्ढा दे रखा है ये भर चुका है, और इसके कारण ये जो ब्रेक शू है ये लग नहीं पा रहा था। ये देखो फ्रेंड, यहाँ से बहुत ही ज़्यादा डैमेज भी स्टार्ट होना शुरू हो चुका है। ठीक है, तो इसे हम अच्छी तरीके से क्लीन करेंगे रेगमार वगैरह मार घूर के। सेम वैसे ही आपको दूसरे साइड से भी हल्का सा निकाल देना है। ये भी वैसे ही है, बिल्कुल यहाँ पे भरा पड़ा है, बहुत ही ज़्यादा इसमें डस्ट जमा है। उसको हमें अच्छे तरीके से क्लीन करना है, जो कि मैं क्लीन कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। आप देखो फ्रेंड कि मैंने इसका जितने भी इस पे बेस्ट डस्ट वगैरह जमे पड़े थे उसको मैंने क्लीन कर दिया है। ये अभी क्लीन किया है, इसे अभी करना है। ठीक है फ्रेंड, तो आप दोनों में अंतर देख सकते हो, सेम वैसे ही आपको इसमें भी कर लेना है। तो फ्रेंड, लगभग लगभग हमारा जो दोनों ही पैड था अच्छी तरीके से हमने क्लीन कर दिया है। ये आप अपने घर पे भी कर सकते हो फ्रेंड, क्योंकि आप मैकेनिक की दुकान पे जाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा चार्ज करते हैं, तो आप अपने घर पे भी इसको कर सकते हो। इससे होगा क्या कि आपका पैसा भी बच जाएगा, टाइम भी बच जाएगा। उसके बाद फ्रेंड, इसे फिटिंग किस तरीके से करना है, सेम वैसे ही जैसे आपने निकाला है। तो सबसे पहले आपको ये वाला लगाना है, थोड़ा सा इसको दबाना पड़ेगा कैलिपर को। ये फिट हो चुका है। उसके बाद जो दूसरे नंबर का था सेम वैसे ही आपको इसको भी फिट करना है। ये दोनों ही लगभग पैड फिट हो चुके हैं फ्रेंड। उसके बाद ये जो पिन था इसमें हल्का सा हमें ऑयलिंग करना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सूखा है, तो इसमें हल्का सा मैंने ग्रीसिंग किया है। उसके बाद आपको वैसे लगाना है जैसे आप निकाले थे। उसके बाद इस नट को धीरे धीरे कसना है। जैसे जैसे आप कसोगे ये जो आप अंदर की तरफ ये जो रोड है, जो एक्सल है, ये जाएगा इसके अंदर। ठीक है फ्रेंड, ये अभी लूज है क्योंकि अभी जो आपका जो पिस्टन है बिल्कुल अंदर को साइड है। अब जैसे ही अब मैं ब्रेक दबाऊंगा ये वाला जो प्ले है ये भी खत्म हो जाएगा। फ्रेंड, मैंने पूरा ब्रेक दबा दिया, अब ब्रेक प्रॉपर लग चुका है, लग रहा है। तो आप देखोगे ये जो प्ले था ये भी लगभग लगभग खत्म हो चुका है। हल्का सा ये प्ले रहेगा फ्रेंड, जो आप देख सकते हो, ये होना जरूरी है। ठीक है, उसके बाद जो आपने ये जो नट निकाला था ये वाला, उसको हमें लगा देना है। सबसे पहले से
फुल टाइट कर लें, इसको लगा दें। फ्रेंड कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट में जरूर बताइएगा। चैनल पे हमारे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक ले जाए।